हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एंड टू माय अनदर व्लॉग। आज हम थोड़ा दारिंगबाड़ी घूमने के लिए जा रहे हैं, तो चलिए चलते हैं। आप कंधमाल डिस्ट्रिक्ट में जहाँ भी घूमने के लिए जाओगे तो आपको बहुत ग्रीनरी देखने को मिलेगा। दारिंगबाड़ी विंटर सीजन में घूमने के लिए परफेक्ट है। ये जगह और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखाई देता है। और हम अभी एमू पार्क पहुंच गए हैं। ये हमारा फर्स्ट डेस्टिनेशन है, तो चलिए अंदर घूमते हैं। यहाँ पर ये लोग रिजॉर्ट टाइप कुछ बनाए हैं। अब अगर आप बाहर से आते हो तो आप यहाँ भी रह सकते हो, लेकिन आपको ऑनलाइन में पहले से ही बुकिंग करना पड़ेगा। लास्ट टाइम मैं जब आया था
यहाँ पर बहुत सारे एमू बर्ड्स थे, लेकिन अब सिर्फ 4-5 ही हैं। अब ये पार्क ख़त्म हुआ, इसके पास और एक पार्क है, हिल व्यू पार्क, वहाँ चलते हैं। और हम हिल व्यू पार्क भी पहुंच गए हैं। यहाँ पर आपको टिकट बुक करना पड़ेगा। पर हेड 20 रुपीज़ है। तो चलिए अंदर चलते हैं। ये जगह अभी भी अच्छा है, लेकिन लास्ट टाइम मैं जब विंटर सीजन में आया था, ये जगह और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। अगर आप आना चाहते हो तो आप भी विंटर सीजन में ही आओ, आपको अच्छा लगेगा। और हिल व्यू पार्क के साइड में ही नेचर कैंप है, उसके अंदर एक बटरफ्लाई पार्क है, वहाँ भी चलिए चलते हैं।
यहाँ पर भी आपको अलग से टिकट बुक करना पड़ेगा। पर हेड 15 रुपीज़ है यहाँ पर। बटरफ्लाई पार्क के बाद हम लंच के लिए दारिंगबाड़ी का नेचर रिट्रीट में आए हैं। लेकिन ये फुलवानी, मेरे होम टाउन फुलवानी नेचर रिट्रीट से बहुत ही छोटा है। अगर हुआ तो मैं फुलवानी नेचर रिट्रीट का भी एक ब्लॉग बनाऊंगा। दिस इज़ आवर देसी एंड सिंपल लंच। टेस्ट उतना अच्छा नहीं है लेकिन एडजस्ट करना पड़ेगा। लंच के बाद हम एक वाटरफॉल देखने के लिए जा रहे हैं। वो यहाँ से 25 किलोमीटर दूर में है और ये है दारिंगबाड़ी का मेन टाउन। टाउन इतना अच्छा नहीं है लेकिन यहाँ पर टूरिस्ट अट्रैक्शन बहुत ही अच्छे हैं।
ये भी एक फ़ोटोशूट पॉइंट है, ये मैं आपको रिटर्न आते वक्त दिखाऊंगा। और बहुत अच्छे अच्छे रोड के बाद अब थोड़ा ऑफ रोडिंग भी हो गया। और हम यहाँ ये वाटरफॉल के पास ही पहुँच गए, तो चलिए पार्क कर गाड़ी पार्क कर नीचे चलते हैं। यहाँ 100 या 120 के आसपास स्टेयर्स है। अभी कुछ नहीं लगा, लेकिन रिटर्न ऊपर आते वक्त थोड़ा मुश्किल हो सकता है। और अब हम वापस ऊपर जा रहे हैं हमारा लास्ट अट्रैक्शन कॉफ़ी गार्डन देखने के लिए। तो चलिए चलते हैं। और ये जो आप ये रोप दिख रहे हो ऊपर से नीचे आया है, यहाँ के लोकल्स इसी रोप से सामान ऊपर से नीचे ट्रांसफ़र करते हैं, क्योंकि हैवी सामान लेकर वो आप बार बार ऊपर नीचे नहीं हो सकते हैं। पानी पीना तो संगे पानी पीना और यही है वो फ़ोटोशूट पॉइंट वो जो मैं आपको
कुछ टाइम पहले बता रहा था। और हम कॉफ़ी प्लांटेशन गार्डन में भी पहुंच गए हैं। यहाँ पर भी आपको टिकट करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ थोड़ा कम प्राइस में टिकट मिलता है, 5 रुपीज़ पर है। यहाँ पर आपको कॉफ़ी प्लांट के साथ साथ ब्लैक पेपर और नॉर्मल पेपर का भी प्लांट देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जगह फ़ोटोशूट के लिए बहुत ही अच्छा है। आज्ञा भितर जाइए नेट एवं नेट मार दिसन। हाँ दही तो बस आज के लिए इतना ही। आई होप आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक एंड शेयर टू माय व्लॉग and subscribe to my channel. Thanks for watching. हाँ, मुझे आपको देखे देना ठीक है।